Good morning, students. I think my screen is visible to all. Is it? Yes, sir. Okay. Yes, sir. Yes, sir. So today we are going to discuss about the sewage microbiology. What are the microorganisms that is present in sewage? Okay, and how their treatment is being done? Okay. So basically, when we discuss about the sewage, what comes in your mind? Sewage or wastewater? Wastewater means a water that is not being utilized until and unless their treatment unfit for is done. Yes, unfit for consumption. Yes. So introduction. So sewage is a waste matter that is carried in sewers or drains. Okay. So it is a mixture of water and solid separated from various types of water as a result of natural or artificial process. So what is sewage or wastewater? So sewage or wastewaters are those waters which are generally unfit for consumption. And sewage can be defined as a waste matter that is carried in sewers or drains, which is a mixture of water and solid that is separated by various types of water as a result of natural or artificial process. Clear? Now, if we look into the sewage that contains water, solid and semi-solid substances, isn't it? So basically, ये सीवेज या जो स्लज होते हैं, what is the basic difference between the sludge and sewage? So sludge, can anyone say what is the basic difference? Semi-liquid. Very good. So basically, if we discuss about the sludge, this is the solid waste that is collected from the treatment of wastewater treatment plant. Okay. And sewage is a liquid containing sludge or other waste materials, isn't it? समझ में आया? नहीं? Yes, yes sir. सभी को समझ में आ गया ना? So basically जो हम लोग yes, sir. generally हम लोग use करते हैं sewage या sludge के बारे में, sewage जो होता है वो liquid होती है जिसमें कि semi solid और solid substances mix रहते हैं. Means sewage may contain sludge materials that contains many semi-solid and solid substances. So basically, ये sewage आते कहाँ से हैं? Domestic used water and toilet wastes and industries. So, अपने घर में हम लोग last class में discuss किए थे. Whatever we use in daily basis, the water that is drained by the small drainage canals, isn't it? Clear? So these contains basically the domestic used water and toilet wastes, the rain waters or the surface runoffs, isn't it? Clear? Industrial effluents. So basically whatever industrial waste that is evacuated from the industrial plants comes into this small drainage system, and another one is agricultural wastes. Clear? यानी कि हम लोग चाहे वो खेत में कोई भी chemicals use कर रहे हों, वो ultimately ये water के साथ मिल करके कहाँ जाएगा? किसी न किसी canal में जाना है इनको. सीवेज में या ड्रेनेज में जाना है. yes, और ड्रेनेज से फिर सीवेज में जाना है. अल्टीमेटली दे ड्रेन इनटू दे ज्वाइन एडजॉइंस टू द रिवर कैनाल्स, इजंट इट? और ये जाकर yes, कहां मिलेंगे? सी. समझ में आ गया? पर्पस ऑफ ट्रीटमेंट क्या होता है सीवेज का? सो बेसिकली व्हाट इज द पर्पस ऑफ दिस ट्रीटमेंट? व्हाई द ट्रीटमेंट इज नीडेड? जहां पे वेल डेवलप्ड म्यूनिसिपैलिटीज हैं
वहां पे इन सीवेज को, जैसे दिल्ली हो गए, जितने भी मेट्रोपॉलिटन सिटीज हैं, वहां पे आप देखोगे आप सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट्स होते हैं। क्यों? क्योंकि वहां पे हाइयर अमाउंट में पॉल्यूटेड वाटर जो है वो निकलते हैं। ओके, तो वो क्या होता है, अभी यमुना का पानी कैसा हो गया है? बहुत ही खराब सर। किसी ने देखा है फॉग फॉर्मेशन? कभी कोई एग्जाम देने के लिए गए होंगे तो यू कैन सी दैट यमुना का पानी, यमुना का पानी नहीं लगता है, वो एक बड़ा सा नाला लगता है, डार्क हो गया, डार्क हो गया। सो बेसिकली देयर इज अ नीड ऑफ ट्रीटमेंट, इजंट इट? व्हाई सो? टू एलिमिनेट द पोटेंशियल पैथोजेंस एंड टॉक्सिंस। क्लियर? यानी कि इसमें जितने पोटेंशियल पैथोजेंस हैं या जितने भी टॉक्सिक मटेरियल हैं, बहुत सारे तरह की इंडस्ट्रीज हैं जहाँ पे ये केमिकल्स यूज हो रहे हैं, वो अल्टीमेटली ड्रेन होकर के ये सीवेज में गया और सीवेज ज्वाइन किया किसी रिवर को, रिवर फिर अल्टीमेटली कहाँ पे जाके वो विथ स्ट्रीम के साथ सी तक पहुंच रही है। ठीक है, डिक्रीज न्यूट्रिएंट कंटेंट। नेक्स्ट पर्पस ऑफ ट्रीटमेंट इज डिक्रीज न्यूट्रिएंट कंटेंट, मीन्स टू रिड्यूस द माइक्रोबियल ग्रोथ। जो माइक्रोबियल ग्रोथ होते हैं, बिकॉज दीज कंटेंट्स हाइयर ऑर्गेनिक कार्बन, ठीक है ना, जो ऑर्गेनिक कार्बन होते हैं या इनऑर्गेनिक मटेरियल्स होने की वजह से यहाँ पे माइक्रोबियल ग्रोथ भी बहुत फास्ट होता है। ठीक है, सो इसमें क्या करेंगे, या तो ऐसे सॉलिड सब्सटेंस को हम डिग्रेड कर देंगे ताकि वो माइक्रोब ग्रोथ ही ना हो। ठीक है, तो या तो हम एंटीबैक्टीरियल एजेंट्स का यूज कर सकते हैं, सैनिटाइजिंग एजेंट्स का यूज कर सकते हैं, या फिर उस सॉलिड सब्सटेंस को ही डिग्रेड कर दें ताकि फर्दर जो कंट्रीब्यूशन होता है माइक्रोबियल ग्रोथ का वो कम हो जाए। सही है ना, कर सकते हैं ना दो में से कुछ। थर्ड क्या है? टू रिमूव ऑर्डर एंड केमिकल कंटेमिनेंट्स। ठीक है, तो वहां पे जब रेलवे लाइन के पास जाते हो, यमुना के पास, कितनी बदबू आती है, तो बहुत ज्यादा, मतलब इट गिव्स अनप्लीजेंट ऑर्डर। सो टू रिमूव दिस ऑर्डर, दिस इज एसेंशियल टू ट्रीट इट। ओके, देन टू रिड्यूस बीओडी। व्हाट इज बीओडी? बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। व्हाई नॉट बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड? Biochemical oxygen demands. Sure. So I think yes, that you have already gone through with the detail of what differences between the biochemical oxygen demand and biological oxygen demand. Okay. Now you see. Yes. Nature and characteristics of sewage. Whenever we use the term biochemical oxygen demands, means the oxygen that is required for the microbial biochemical cycle. ठीक है, so the properties of sludge resulting from urban sewage wastewater treatment differ from place to place, isn't it? सर स्लाइड नहीं शो कर रहा है। ओके, Now, is this visible? Yes, sir. Yes, sir. Okay. So, the properties of sludge resulting from urban sewage wastewater treatment differ from place to place and depend on the structure of the population, their habits, season, diversity of industrial and agricultural units which overflow the wastewater into urban sewage on the way of its treatment in the purification plant. What does it mean? That particular locations के, particular localities की जो sludge होंगी, वो वहां के human behavior के वजह से differ करेगा, their eating habits, their wearing habits, their daily habits, isn't it? ठीक है ना? Then what does this sewage contains? This sewage contains 99.9% water.
and rest 0.1% contains solids and semi-solid waste materials. Clear? In which the solids having 0.02 to 0.04%. समझ में आया? Clear? जी सर. So basically, जो 99, you just see how much amount of water is being discarded. We are treating as a waste water. So can these water be reutilized for further purpose? हम लोग कर सकते हैं ना उसको ट्रीटमेंट करने के बाद. So this is formed at the wastewater sewage treatment plants by being evacuated through the sewage system. So how this treatment occurs? कि जितने भी ये जो वाटर होते हैं ये सीवेज सिस्टम्स में जब एंटर करते हैं तो ये सीवेज सिस्टम को ट्रीटमेंट करके देन वी कैन यूज. तो जितने भी दिल्ली में आप म्यूनिसिपल वाटर आप सप्लाई देख रहे हो ना, दिस इज जनरली द वाटर ऑफ यमुना. और इस यमुना वाटर में क्या आता है, जितने भी ड्रेनेज सीवेज हैं, तो क्या ये डायरेक्टली यूज हो जाएगा क्या? नो. फॉर दैट पर्पस दीज वाटर्स फर्दर मस्ट बी ट्रीटेड. क्लियर? So basically, these contains mineral, organic, and biological impurities and microorganisms in soluble, insoluble, and colloidal forms. What? So what are the nature and characteristics of sewage? So basically, the important physical, chemical, and biological characteristics of sewage are their temperature, their pH, their color, their odor, their solids, their nitrogen and phosphorus contents, their chloride contents, other toxic metals and compounds, the other organic material which increases the BOD or the COD. Clear? हर किसी को क्या हम सीवेज बोल सकते हैं? They must contain certain kind of characteristics, isn't it? The pH will be higher, their color, their odor, smell करेगा, उसमें solid substances होंगे, उसमें nitrogen phosphorus contents higher होगा, ठीक है ना? Chlorides, toxic metals, ऐसे बहुत सारे materials हैं. What are the microorganisms found in these sewage? So this is very interesting slide that you are going through. So कौन कौन से microorganisms sewage में मिलते हैं? Generally, nematodes. That nematodes is, nematodes के बारे में पता है ना? These are the round worms, isn't it? So basically, these are the cystosomes, guinea worms, tapeworm, ascaris, etc. So cystosomes cause disease called cystosomiasis. ठीक है, अभी भी कुछ पार्ट में अपने भी इंडिया में ये cystosomiasis होता है. ऐसे पॉन्ड, ठीक है, जहां पर बहुत ज्यादा ऑर्गेनिक लोड्स होते हैं, जहाँ पे फीकल मैटर, फीकल कंटेमिनेंट्स होते हैं, वहां पे ये सिस्टोसोमियासिस होने के चांसेस है. वन ऑफ माय बैचमेट वाज सफर्ड फ्रॉम दिस डिजीज ड्यू टू वो तालाब में जाने की वजह से, ठीक है, एंड दैट पॉन्ड वाज कंटेमिनेटेड बाय द ऑर्गेनिक वेस्ट. बट दैट डजंट मीन दैट वी शुड नॉट गो, बट वी मस्ट इंश्योर that how much organic carbon is necessary for the growth of feces. Ultimately, our objective is that one, isn't it? Excessive carbon may lead to impurities of water for us and for feces as well. Clear? So, cystosomiasis. ये guinea worm. Guinea worm को हम लोग क्या बोलते हैं? Dracula करके वो disease है. Dracunculiasis बोलते हैं शायद. ठीक है? So, guinea worm से जो डिजीज होता है वो Dracunculiasis है. ये बेसिकली दे इन्वेड फ्रॉम द स्किन, आपके स्किन से ये एंटर करते हैं. ओके, फिर क्या होता है, ये स्किन से एंटर करने के बाद इनका कुछ इंक्यूबेशन पीरियड होता है. इनके जो सर्केरिया, इनके जो लार्वल स्टेजेज होते हैं इस वर्म के, वो स्किन में एंटर करेगा, इंक्यूबेशन पीरियड वो पूरा करेंगे. और बेसिकली ऑल दीज पैरासाइट्स हैविंग अ मल्टीपल होस्ट. मल्टीपल होस्ट कहने का क्या मतलब है कि अपने लार्वल स्टेज को किसी एक होस्ट में पूरा करना, फिर जाकर के जो फाइनल यानी मैच्योरिटी जो गेन करती है किसी और होस्ट में पूरा करते हैं. तो यहाँ पे फाइनल होस्ट होता है मैमल्स, दे में भी
मैन दे मे बी एनी एनिमल, ठीक है। तो बेसिकली होता क्या है, ये गिनीवर्म स्किन के थ्रू पेनिट्रेट करता है जो लार्वल स्टेज होता है, और लार्वल स्टेज पेनिट्रेट करने के बाद कुछ दिन के इंक्यूबेशन पीरियड करने के बाद क्या होता है, सिस्टोसोमियासिस में ये लीवर वगैरह सब में पहले पहुंच जाते हैं, और फिर जाकर के वहां पे आप देखोगे उसमें बहुत सारे प्रॉब्लम्स आने शुरू हो जाते हैं। गिनीवर्म में क्या होता है, ये पैरासाइट वंस जैसे आपने कोई ड्रिंकिंग वाटर पी ली, कॉन्टेमिनेटेड ड्रिंकिंग वाटर, तो ये गिनीवर्म आपके इंटेस्टाइन में गए, और इंटेस्टाइन में जाने के बाद ये क्या करेंगे, वहां पे लगभग एक दो साल तक आपको पता नहीं चलेगा, और एक दो साल के बाद मतलब एक से डेढ़ साल के बाद ये क्या होता है, धीरे धीरे जब ये मैच्योर होते हैं आपके स्किन के थ्रू ये इरेक्ट होकर ब्लिस्टर्स फॉर्म करेंगे घाव जैसा, और उस घाव के थ्रू ये निकल करके, और फिर जैसे ही आप पानी में जाओगे वहां पे फिर अपने लार्वल स्टेज छोड़ देते हैं। तो यहाँ पे इसका ट्रीटमेंट बहुत आसान नहीं होता है, तो बहुत सारे अभी एडवांस ड्रग्स आ गए हैं जो जनरली यूज किया जाता है इन लोगों को, इनको रिमूव करने के लिए, इनको इनके ट्रीटमेंट के लिए। और बेसिकली अभी गिनीवर्म जो है वो पहले बहुत सारे वर्ल्ड में था, लेकिन अभी बहुत रिस्ट्रिक्ट हो गया, जैसे साउथ अफ्रीका वगैरह सब। अनदर वन इज टेपवर्म, टेपवर्म के बारे में आप लोगों को पता होगा, अभी भी हमारे बहुत सारे जगहों पे ऐसा है जहाँ पे टेपवर्म इन्फेक्शन होता है और पाए जाते हैं, एस्केरिस, ठीक है, ड्रेमेटोड पैरासाइट्स हैं ये सब। बैक्टीरिया में कौन कौन सा होता है, साल्मोनेला टाइफीमेरियम जो टाइफाइड डिजीज काउज करता है, विब्रियो कोलेरा कोलेरा डिजीज काउज करता है, क्लोस्ट्रीडियम बॉटुलिनम काउज बॉटुलिज्म डिजीज, इजंट इट, देन एस्चेरिचिया कोलाई अगेन दे मे काउज एब्डोमिनल एक एंड पेन, अदर प्रोटोजोन्स डिजीज दैट दिस ड्रिंकिंग वाटर मे कंटेन इज गाइडिया लैम्ब्लिया, ठीक है, एंड एमीबा हिस्टोलिटिका, क्रिप्टोस्पोरिडियम पार्वम and many more. So these are the primary pathogens, these are the major population of these pathogens which found in these waste waters. Clear? Viruses mein rotavirus, hepatitis A, polio virus etc. aur fungi to hote hain, theek hai, aage badhe hum log. Yes sir. BOD effects क्या होता है? Biochemical oxygen demand. What is biochemical oxygen demand? This is the amount of oxygen that is required for microbial decomposition of organic matter in sample. Okay. So each हम लोग करते क्या है? So if we reduce this oxygen or if oxygen is removed from this water when organic matter is consumed by bacteria, then low oxygen condition may kill fish and other organisms. Okay. रो सीवेज में कितना बीओडी होता है, 300 टू 400 मिलीग्राम पर लीटर, ये सब चीज कभी कभी पूछा जाता है, ठीक है। नेचुरल वाटर आपके माइक्रोबायोलॉजी में भले नहीं पूछे लेकिन कहीं और पूछा जा सकता है, नेचुरल वाटर में कितना होना चाहिए, होता है जनरली 5 टू 10 मिलीग्राम पर लीटर, ठीक है। बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड बढ़ेगा किसी पॉन्ड का, तो इसका मतलब ऑर्गेनिक मटेरियल हायर है या लोअर है, हायर है, हायर Higher. Clear. So if you dump raw sewage into receiving water, the dissolved O2 can be quickly depleted by microbes. If the raw sewage go directly dump kar rahe ho receiving water mein, to wahan ka dissolved O2 jo hai na, so directly reduce kar jayega. Aapki fish mortality ho jayegi, ki fish machliyan mar rahi. Then large scale wastewater treatment में होता क्या है? तो ये तो थे आपके जो सीवेज माइक्रोबायोलॉजी, जो जो माइक्रोब्स होते हैं जो प्रेजेंट होते हैं, तो जिसमें नेमेटोड्स हो सकते हैं, ट्रीमेटोड्स हो सकते हैं, जिसमें बहुत सारे आपको कोलिफॉर्म बैक्टीरिया हो सकते हैं, तो यही है बेसिकली जो आपको यदि शॉर्ट नोट्स में आएगा भी तो ये शॉर्ट नोट्स में आ सकता है, तो आप लोग ऐसे लिख सकते हो। वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट में हम लोग क्या करते हैं, इसमें तीन तरह के मल्टी सीरीज प्रोसेस होता है ये, इसमें तीन ट्रीटमेंट होता है, एक होता है प्राइमरी ट्रीटमेंट, सेकेंडरी ट्रीटमेंट और टर्शियरी ट्रीटमेंट, जिसको हम एडवांस ट्रीटमेंट भी बोलते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है, तो जो भी इफ्लुएंट होते हैं, जो ट्रीटेड लिक्विड है, इज डिस्चार्ज इन टू वाटर बॉडीज, यानी कोई भी प्रोसेसिंग प्लांट्स में जो भी वाटर होता है वो इफ्लुएंट टैंक होता है, फिर स्लज डाइजेशन टैंक होता है, ठीक है ना। तो स्लज इज फर्दर ट्रीटेड इन एनएरोबिक डाइजेस्टर एंड disposed of, ठीक है, effluent tank and plus digestion tank. Primary treatment में करते क्या है? Generally primary में क्या करते हैं हम लोग, जितने भी solid waste हैं उनको हटा दिया, तभी पानी में देखते हो bottle तैर रहा है, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, उसमें bottle है, plastics है, ये तो plastic pollution भी is a big cause of
बिग प्रॉब्लम फॉर अस, इजंट इट? तो करते क्या है, जनरली मैकेनिकली फिल्टरिंग करते हैं, जैसे सपोज स्मॉल स्मॉल बैरिकेडिंग लगाते हैं, ठीक है, बैरिकेडिंग जैसे हो सकता है एक वायर्स जैसा, तो उसमें क्या होगा, जो हैवी वेस्ट है वो बाहर ही रह जाएंगे, जो पानी है सिर्फ छन करके निकल जाएगा, लाइक छन्नी टाइप का, लेकिन इतना पतला नहीं होता, इतना पतला होगा तो क्या होगा, वो होल सारे ब्लॉक हो जाएंगे, तो थोड़ा लार्ज फिल्टर्स होते हैं, ठीक है, लार्ज फिल्टर, जैसे सपोज हमने एक बैम्बू स्टिक्स के, आप लोग अच्छा गांव में या शहर में जहां पर भी आप लोगों ने देखा है, वो हम लोग जब अपनी अपने बगीचे के अगल बगल वो बत्ती से खड़ा करते हैं, उसको क्या बोलते हैं हम लोग? यस सर, टाट बोलते हैं ना, टाट बोलते हैं सर, ठीक है, तो yes. बनाते हैं वो बैम्बू से, तो उसमें देखो उसके बीच का गैप लार्ज होता है, तो वहां पे थोड़ा सा स्मॉल करके इस तरीके से ताकि जितने भी प्लास्टिक पॉलिथिन बॉटल्स ये जो है वो छन जाए, ठीक है, तो प्राइमरी ट्रीटमेंट में यही होता है, इधर से वाटर पास किया, और प्राइमरी ट्रीटमेंट में फिजिकल रिमूवल ऑफ ऑर्गेनिक मटेरियल्स, यानी जितने भी हैं जो लार्ज डंप्स होते हैं वो आपके छट जाते हैं, बोतल प्लास्टिक्स जो भी बड़े बड़े हैं, फिर एक फर्दर सेडिमेंटेशन टैंक होता है। अब इसमें क्या रहा, इसमें पानी होगा और सेमी सॉलिड वेस्ट होगा, और स्मॉल स्मॉल सॉलिड मटेरियल्स भी हो सकते हैं, कोलॉइडल सस्पेंशन हो सकता है ना, क्लियर? अब yes. इस सेडिमेंटेशन टैंक में हम क्या करते हैं, वाटर को छोड़ देते हैं, ठीक है, इसको थोड़ी देर के लिए सेटल होने देते हैं, तो क्या होगा, जितना भी सॉलिड सेमी सॉलिड सब्सटेंसेस होगा अकॉर्डिंग टू देयर डेंसिटी दे विल सेटल डाउन, इसलिए इसका नाम क्या होता है, सेडिमेंटेशन टैंक, क्लियर? इसके बाद क्या होता है, ये नॉब यहां से आप खोलिए तो क्या होगा, ये नीचे वाला पोर्शन क्या हो गया, स्लज हो गया, अभी हमने बताया था स्लज क्या होता है, सॉलिड वेस्ट, ये सॉलिड वेस्ट क्या होगा, ये सिंपली क्या होगा, जो नीचे वाला पोर्शन होगा वो पानी के दबाव के कारण स्लोली स्लोली पानी के साथ कुछ यहाँ पे आ जाएगा, जिसमें पानी भी मिक्स रहेगा लेकिन कम रहेगा, इजंट इट? ठीक है, ऊपर से पानी, अब यहाँ पे इसी वेस्ट को ड्राई कर लिया जाता है और इसको आप इंसिनरेट कर दीजिए, डिकम्पोज कर दीजिए और निकाल दीजिए, और बाकी के वाटर का फर्दर हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे डाइजेशन किया जाता है इस टैंक में, एनएरोबिक स्लज डाइजेशन, एनएरोबिक कंडीशन में रखा गया, फर्मेंटेट हुआ और टोटल डाइजेशन, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, एनएरोबिक स्लज डाइजेशन, अभी जो हमने बताया था यहाँ पे एनएरोबिक ऑर्गेनिजम्स एक्ट ऑन सॉलिड्स एंड दे कन्वर्ट ऑल दीज ऑर्गेनिक मैटर्स इनटू डिफरेंट ऑर्गेनिक एसिड्स, मीथेन्स, एसिटेट्स, कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन पेरोक्साइड, व्हाट एवर, ओके, देन रिमेनिंग स्लज डिहाइड्रेटेड डिस्पोजल इज डन बाय इंसिनरेशन लैंडफिल और इट कैन बी यूज एज ए फर्टिलाइजर। सेकेंडरी ट्रीटमेंट पे क्या करते हैं, दे बेसिकली एलिमिनेट मोस्ट ऑफ रिमेनिंग बीओडी, तो कैसे कर सकते हैं बीओडी को, तो यहाँ पे जनरली हम लोग दो तीन प्रोसेस कर सकते हैं, आइदर वी हैव टू ऑक्सीजनेट ऑल दीज वाटर, इजंट इट? ठीक है, इसके बाद क्या होगा, माइक्रोबियल डिग्रेडेशन, यहाँ पे माइक्रोबियल इनोकुलम जो होता है जो ऑक्सीजन कंजम्पशन करने में हेल्प कर सकते हैं, ये जितने भी ऑक्सीजन जो वाटर में प्रेजेंट होंगे वो क्या करेगा, उनकी मदद से वो कंज्यूम करेगा उस ऑक्सीजन को, ठीक है। तो देर आर फोर डिफरेंट ऑप्शंस, कौन कौन से ऑप्शंस हैं, एक्टिवेटेड स्लज प्रोसेस, दूसरा है ट्रिकलिंग फिल्टर सिस्टम, या चौथे में है या तो इसको लैगून्स में छोड़ दीजिए, आप लोग वेटलैंड्स पढ़े हो? नहीं पढ़े, जितने भी आपके ड्रेनेज सिस्टम है, जो हम लोग बोलते हैं ना लैगून्स या वेटलैंड्स, दीज आर द बेसिकली दे एक्ट एज अ सिंक ऑक्स, सिंक फॉर ऑल दीज पॉल्यूटेंट्स। सिंक कहने का क्या मतलब, आप लोग बाथरूम मतलब सॉरी किचन रूम में सिंक का यूज करते हो ना, सिंक का यूज करते हैं, सिंक में हम लोग क्या करते हैं, जितने भी वेस्ट मटेरियल्स वहां पे डंप करते हैं या अपने चीजों को वॉश करने के लिए रखते हैं, तो ये लैगून्स क्या करते हैं, वहां पे हेल्प करते हैं इन चीजों को डिग्रेड करने के लिए, ठीक है। ट्रिकलिंग फिल्टर सिस्टम में क्या होता है, यहाँ पे फिल्टर्स होते हैं जो फिल्टरिंग करके जितने भी आपके सॉलिड या सेमी सॉलिड सब्सटेंसेस हैं उनको सेडिमेंटेशन टैंक में
भेज दिया जाता है और एक्टिवेटेड स्लग सिस्टम में यहाँ पे आप देखिए टैंक को पूरा क्लोज कर दिया गया और यहाँ पे फर्दर डिग्रेड किया गया, यहाँ पे एयर या ओ2 जो है वो क्या करता है किया जाता है रिमूव कर दिया गया, ठीक है सेकेंडरी ट्रीटमेंट। टर्सरी में क्या करते हैं, यहाँ पे फिजिकल केमिकल और बायोलॉजिकल प्रोसेस, यहाँ पे इंक्रीज एक्सपेंस ओवर प्राइमरी टू सेकेंडरी ट्रीटमेंट, यानी सेकेंडरी ट्रीटमेंट का ही यहाँ जितने भी अब गैसेस बन रहे हैं, जैसे ये बाय प्रोडक्ट होगा ना माइक्रोब जब हमने डाला तो उसका एक बाय प्रोडक्ट जो मेटाबोलाइट्स होंगे वो बनेंगे अमोनिया के फॉर्म में या तो नाइट्रेट के फॉर्म में या तो फॉस्फेट्स के फॉर्म में, इज इट क्लियर। अब इस अमोनिया को हम लोग क्या करते हैं, अमोनिया स्ट्रिपिंग की हेल्प से हम लोग इसको जितने भी गैसेस अमोनिया होते हैं उनको रिलीव करते हैं, डिनाइट्रिफिकेशन यूज ऑफ बैक्टीरिया, यानी यहाँ बैक्टीरियल इनकुलम यूज कर दीजिए, नाइट्रोबैक्टर नाइट्रोसोमोनास, तो ये जितने भी होगा क्या होगा इसको नाइट्रोजन गैस में कन्वर्ट करेगा और नाइट्रोजन गैस फर्दर दैट विल बी गोज टू एटमॉस्फेयर, इजंट इट, एटमॉस्फेयर फिक्सेशन, नाइट्रोजन फिक्सेशन बाय ऑल दीज बाय आवर एटमॉस्फेयर विल टेक्स प्लेस, देन केमिकल प्रेसिपिटेशन ऑफ फॉस्फेट रिमूवल, फॉस्फेट है उनका, यानी हम यदि सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट करें उससे ही उसके साथ ही हम कितना चीज कर सकते हैं, यदि कोई चाहे तो अपना फर्टिलाइजर इंडस्ट्री एस्टेब्लिश कर सकता है स्मॉल अमाउंट पे, ठीक है कर सकता है ना, बस वी कैन गेनिंग हियर फॉस्फेट्स, वी आर गेनिंग अमोनिया, इजंट इट, सो यूरिया जो हम लोग होता है उसमें अमोनिकल सब्सटेंस ही है ना, ठीक है यस सर। तो ये फर्दर आपके सोचने की बात है कि हम कैसे इन चीजों का यूज कर सकते हैं और हमारे जितने भी इंडस्ट्री है वो इन्हीं चीजों का यूज करते हैं। वन मिनट क्लास ले रहे हैं, क्लास के बाद आते हैं, अभी क्लास में है, क्लास के बाद हमारा, ठीक है देन ओके नेक्स्ट। तो इसके बाद क्या होगा, पानी में स्मेल तो थोड़ा बहुत रह सकता है तो इसी को हम लोग क्लोरीन से ही ट्रीट करते हैं या फिर ओजोन से ट्रीट कर सकते हैं या अल्ट्रावायलेट लाइट से यूज कर सकते हैं। अल्ट्रावायलेट लाइट जो होता है जनरली जो यूवीसी होती है जितने भी माइक्रोब्स होते हैं पैथोजेनिक वो किल करने में हेल्प करते हैं, ओजोन ऑक्सीडाइज कर देता है, ठीक है ऑक्सीडाइज कर देगा मोस्ट ऑफ द बैक्टीरिया किल हो जाएंगे, या तो क्लोरीन का यूज करते हैं, ब्लीचिंग पाउडर का यूज कर सकते हैं, आप लोग घर में भी ब्लीचिंग पाउडर का यूज करते हो जनरली, ठीक है तो दे हेल्प इन द रिडक्शन ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म्स एंड वायरस, यही थी आपकी आज की क्लास सीवेज माइक्रोबायोलॉजी, एंड इफ इंसिडेंटली इफ दे आस्क अबाउट द ट्रीटमेंट देन यू कैन राइट समथिंग, इजंट इट, इफ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क, no one, okay no sir, okay thank you, so few of the topics what we have discussed previously